नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज़ में आपका स्वागत है। पेश करो कफ टू टैबलेट का रिव्यू। कफ टू टैबलेट मशहूर दवाओं में से एक है। ये लिफोर्ड हेल्थकेयर का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। ये मशहूर है अपने गुणों के कारण। सभी प्रकार के खांसी के इलाज की बेहतरीन दवा है। दोस्तों, ये जेनरिक है, ओटीसी मिलती है, सभी मेडिकल स्टोर्स में इजीली अवेलेबल है। ये वेट कफ, ड्राई कफ, एलर्जिक रिएक्शन, बलगम वाली खांसी, वुफिंग कफ, काली खांसी, रेनिटिस, अर्टिकेरिया, आंखों से पानी आना, नाक से पानी आना आदि के इलाज की बेहतरीन दवा है। दोस्तों, ये 10 गोली की स्ट्रिप आती है। टैबलेट येलो कलर की है। टैबलेट स्मॉल है, निगलने में आसानी है। ईज़ी टू ट्रैवल और ईज़ी टू यूज़ है। दोस्तों, ये लोगो देखिए यहाँ पे। ये इंडिकेट करेगा कि आपने ओरिजिनल कफ टू टैबलेट खरीदी है। ये बहुत सस्ती है, इसकी कॉस्ट सिर्फ ₹25। ये सभी मेडिकल स्टोर्स में और ऑनलाइन उपलब्ध है। देखते हैं इसका कंपोजिशन। दोस्तों, कंपोजिशन देखने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो जल्दी से कीजिए और इस बेल आइकन को भी दबाएँ, जिससे आने वाली सभी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको फ्री में मिल सके। कफ टू टैबलेट में है ब्रोमेक्सिन, गुआफेंसिन, डेक्स्ट्रोमेथार्फन और क्लोरफेनेरामाइन मैलेट। इसे शॉर्ट में सीपीएम कहते हैं। दोस्तों, ये बेस्ट म्यूकोलाइटिक, एक्सपेक्टोरेंट और कफ सप्रेसेंट है। ये कफ को कम करने वाली है, बलगम को पतला कर बाहर निकालती है। ये एक्सपेक्टोरेंट है। इसका साइड इफेक्ट्स भी, जैसे कि स्टमक अपसेट, ड्राउजीनेस। दोस्तों, कफ सिरप को इग्नोर करने वाले इसे जरूर लें। इसकी मात्रा है 1 टैबलेट सुबह शाम भोजन के बाद पानी के साथ। दोस्तों, ये टैबलेट बच्चों में सेफ नहीं, प्रेगनेंसी में सेफ नहीं, लैक्टेशन में सेफ नहीं। इसे लेने के बाद ड्राइविंग ना करें, हेवी मशीनरी ऑपरेट ना करें। मेरी तरह ये है कि जो भी एंटी हिस्टामाइन ड्रग है, उसे लेने के बाद ड्राइविंग या हेवी मशीनरी ऑपरेट ना करें। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।